तेज धूप में चींटियां अपने टीले के चारों ओर व्यस्त रहती हैं, जो गतिविधि की एक लघु दुनिया है। भारी बारिश के उतरने से आकाश भयावह रूप से गहरा हो जाता है। चींटी के टीले पर अराजकता फैल जाती है। चींटियां बेतहाशा भागती हैं। दहशत फैल जाती है। उनका घर लगातार बाढ़ के आगे झुक जाता है। चींटियां एक पत्थर के नीचे शरण लेती हैं, बारिश के बंद होने का इंतजार कर रही हैं। बारिश रुक जाती है और धूप चींटी के टीले को नहलाती है, क्योंकि चींटियां भोजन की अपनी अथक खोज फिर से शुरू कर देती हैं।